आपको बता दें कि गुरुवार के दिन घर में तुलसी का पौधा लगाना शुभ माना जाता है, क्योंकि यह दिन भगवान विष्णु का है और इस दिन तुलसी का पौधा लगाने से उनकी विशेष कृपा और आशीर्वाद प्राप्त होता है। शायद आपको इस बात की जानकारी नहीं होगी, तुलसी को माँ लक्ष्मी का ही रूप माना जाता है, इसलिए आप शुक्रवार के दिन भी अपने घर में तुलसी का पौधा लगा सकते हैं, क्योंकि शुक्रवार का दिन माँ लक्ष्मी का माना जाता है। इस दिन उनकी विशेष कृपा प्राप्त होती है। अगर लंबे समय से आपकी आर्थिक स्थिति खराब है और आप किसी कर्ज में डूबे हुए हैं तो बता दें कि ऐसे में आपको शनिवार के दिन अपने घर में तुलसी का पौधा लगाना चाहिए। माना जाता है कि इससे धन की परेशानी दूर होती है।